दोस्तों, मैकबेरी शुगर फ्री सिरप का उपयोग सर्दी जुकाम, गले में खराश, नाक से पानी आना, आंख से पानी आना, सूखी खांसी और गीली खांसी को ठीक करने के लिए मैकबेरी शुगर फ्री सिरप को लिया जाता है। 7 साल से ऊपर के बच्चों को 5 ml दिन में 3 बार और 14 साल से ऊपर वाले 10 ml दिन में 3 बार मैकबेरी शुगर फ्री सिरप को ले सकते हैं। प्रेगनेंसी में मैकबेरी शुगर फ्री सिरप को डॉक्टर की सलाह पर ही लेना चाहिए। दोस्तों, दवाओं के बारे में और अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें